नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और आज हम बात करेंगे कि एरोप्लेन में वाईफाई कैसे काम करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। कई वर्षों तक हमें हवाई जहाज़ में ज़्यादातर फ़ोन मुक्त रहना पड़ा। हम अपने इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को बंद करना पड़ता था और मनोरंजन के लिए फिल्मों और मैगजीन्स पर निर्भर रहना पड़ता था। हवाई जहाज़ ने हमें इन फ्लाइट वायरलेस इंटरनेट की पेशकश करके थोड़ा और अधिक आसान बनाने की कोशिश की है। तो वास्तव में वाईफाई कैसे काम करता है? जब इन फ्लाइट वाईफाई पहली बार 2000 के दशक के मध्य में एक चीज़ बन गया तो आमतौर पर सैटेलाइट का उपयोग करके विमान से जुड़े ट्रांसपोंडर के लिए एक इंटरनेट कनेक्शन ट्रांसमिशन करके काम किया जाता था। जैसे कि केबल, डीएसएल या फाइबर इंफ्रास्ट्रक्चर के बिना ग्रामीण क्षेत्रों में लगे ऑनलाइन पाने के लिए सैटेलाइट का उपयोग करते हैं। आज इन प्रणालियों का इस्तेमाल अभी भी दूसरे सिस्टम के साथ किया जाता है, जिसे एयर टू ग्राउंड ट्रांसमिशन और एटीजी यह टावर के फॉर्म में होते हैं। जैसे मोबाइल टावर, फ़ोन के टावर होते हैं, जो उपग्रह इंटरनेट की तुलना में बहुत सस्ता। एटीजी सिस्टम आमतौर पर अधिक स्पीड नहीं देते हैं, लेकिन 5 MB प्रति सेकंड तक दे सकते हैं। सैटेलाइट इंटरनेट तेज़ी से 50 MB प्रति सेकंड की गति के साथ तेज़ी से तेज होता है, जो कि क्यू बैंड नामक स्पेक्ट्रम की समान सीमा होती है। उपग्रह टीवी को अपने घर में, लेकिन कितने लोग एक औसत व्यावसायिक एयरलाइन पर उड़ सकते हैं? यहाँ तक कि 50 मेगाबाइट कनेक्शन का मतलब एक PDF फाइल डाउनलोड करने के लिए सरलता से कुछ करना हो सकता है। यह बहुत धीमा हो सकता है अगर बहुत से यात्री उस पर जुड़े हों। वर्तमान तकनीक में एयरलाइनों को अपने विमानों पर भारी एंटीना को खींचने की आवश्यकता होती है। यह बहुत भारी है कि वे विमान का वजन और वायु गति पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाल सकते हैं, जो कि आपके साथ पारित होने वाले उच्च ईंधन लागत का मतलब है। आजकल प्रमुख हवाई जहाज अब कोप का बैंड उपग्रह एंटीना स्थापित करने के लिए शुरू हैं, जो कि उनके उच्च बैंडविड्थ की वजह से सैकड़ों MB प्रति सेकंड तक पहुंचने की क्षमता है, जो एक भरे विमान पर भी स्ट्रीमिंग के लिए पर्याप्त है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।